हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके कई प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करूंगा। जैसे कि आपका लेवल 235 का रिजल्ट कब आ सकता है, टाइपिंग डेट कब हो सकता है, रिजल्ट मेकिंग प्रोसेस क्या होगा, कॉमन रोल नंबर को एलिमिनेट कैसे किया जाएगा, यूनिक रिजल्ट कैसे बनेगा और साथ में क्या +2 वालों का हाई कट ऑफ चला जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यदि आप एनटीपीसी के सीबीटी 1 का रिजल्ट देखे होंगे तो भाई वहाँ पे आप गौर किए होंगे कि लेवल 6 का जो है वो सबसे हाई कटअप रखा गया था जब यूनिक रिजल्ट आया था। ठीक है, जब 20 गुना रिजल्ट आया था आपका, उस समय लेवल 6 का जो कटअप रखा गया था वो सबसे हाई रखा गया था। तो ऑब्वियस सी बात है भाई, जो लेवल 6 का कटअप क्लियर करके आए हैं वो सीबीटी 2 के सारे लेवल के अंदर एग्जाम दिए थे। मतलब जो लेवल 6 का एग्जाम दिए हैं जनरली वो लेवल 5, लेवल 3, लेवल 2 का भी एग्जाम दे करके आए हैं। तो क्या भाई सारे लेवल का कटअप जो है ये बंदे बढ़ा देंगे क्या? क्या लेवल 6 वाले जो है वो लेवल 3, लेवल 2 और लेवल 5 का कटअप बहुत ज़्यादा हाई कर देंगे? तो फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आप अगर लेवल 6 का रिजल्ट देखे होंगे, जब अभी आया रिजल्ट, उसके अंदर आपका केवल रिजल्ट जो है वो स्टेशन मास्टर का रिजल्ट आया। वहीं इसके अंदर एक पोस्ट आपका और था, कमर्शियल अप्रेंटिस। भाई कमर्शियल अप्रेंटिस का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है। कमर्शियल अप्रेंटिस के अंदर ना तो साइको होना है और ना ही टाइपिंग होना है। यहाँ पे आपका जो है वो फाइनल सिलेक्शन केवल सीबीटी 2 के मार्क्स के आधार पे होना है। तो भाई अभी तक इसका रिजल्ट नहीं आया है। वहीं फ्रेंड्स लेवल 4 के अंदर केवल आपका एक ही पोस्ट था जो कि ट्रैफिक असिस्टेंट का पोस्ट था, जिसमें आपका रिजल्ट जो है वो दे दिया है और इसके अंदर भी आपका साइको होना है। तो क्या अभी जब रिजल्ट आने वाला है लेवल 235 का, उसमें सारे पोस्ट का रिजल्ट आ जाएगा? जैसे कि आपका लेवल 5 के अंदर गुड्स गार्ड है, सीनियर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क है जो कि नॉन टाइपिंग पोस्ट है। ठीक है, वहीं लेवल 3 के अंदर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क है जो कि नॉन टाइपिंग पोस्ट है। लेवल 2 के अंदर भी कई पोस्ट है, जैसे ट्रेन क्लर्क का पोस्ट है जो कि नॉन टाइपिंग पोस्ट है। तो क्या सारे पोस्ट का रिजल्ट आने वाला है? तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये आपको दिमाग में क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए कि भाई रिजल्ट तो आएगा, बट अभी आपका जो नॉन टाइपिंग वाला पोस्ट है, ठीक है, चाहे वो लेवल 5 का पोस्ट हो, लेवल 3 का पोस्ट हो, लेवल 2 का पोस्ट हो, किसी भी पोस्ट का नॉन टाइपिंग वाला जितना भी पोस्ट है वो आपका रिजल्ट अभी नहीं आने वाला है। आपका रिजल्ट आएगा तो केवल टाइपिंग वाला पोस्ट का आएगा, जिसमें केवल लेवल 5 में आपका टाइपिंग है और लेवल 2 में आपका टाइपिंग है, लेवल 3 में आपका टाइपिंग नहीं है। तो लेवल 5 में जितने भी पोस्ट पे टाइपिंग है, जैसे सीनियर टाइम कीपर का पोस्ट हो गया, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का पोस्ट हो गया, उसी तरह से आपका जो है वो लेवल 2 में जूनियर टाइम कीपर का पोस्ट हो गया, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का पोस्ट हो गया। इन सभी पोस्ट का आपका रिजल्ट आने वाला है, बाकी नॉन टाइपिंग का अभी रिजल्ट नहीं आएगा। अब बात करते हैं कि भाई आपका रिजल्ट जो है वो कैसे तैयार किया जाएगा। देखो फ्रेंड्स, बात समझने का प्रयास करना। अभी देखिए लेवल 6 के अंदर जो स्टेशन मास्टर का रिजल्ट आया है, इसके अंदर आपका, जैसा कि आपको पता है, 30 जुलाई को इसका साइको होना है। ठीक है, साइको कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद इसका जो है वो आप जानते होंगे फ्रेंड्स, मेडिकल होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसी प्रकार से अभी आपका जो है वो टाइपिंग होना है। टाइपिंग होने के बाद आपका टाइपिंग को क्लियर करवा दिया जाएगा और जितने भी बंदे क्वालिफाई करेंगे टाइपिंग के अंदर, उसके बाद टाइपिंग वाला पोस्ट को फुलफिल जो है वो कर लिया जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहला आपका साइको वाला पोस्ट, उसके बाद दूसरा टाइपिंग वाला पोस्ट, ये दोनों पोस्ट को सबसे पहले फुलफिल किया जाएगा रेलवे के द्वारा। ये दोनों पोस्ट पूरा कंप्लीट जब हो जाएंगे उसके बाद मेरिट को डाउन किया जाएगा। क्योंकि आप खुद ही सोचो फ्रेंड्स, लेवल 6 वाला को एकदम बढ़िया लेवल का स्टूडेंट है, बढ़िया लेवल का विद्यार्थी है, तो ऑब्वियस सी बात है यार, वो लेवल 2 के अंदर भी अच्छा खासा मार्क्स लेकर के आया होगा। तो यहाँ से ये निष्कर्ष निकलता है यार कि लेवल 2 का कटअप जो है वो बहुत हाई फाई चला जाएगा, जैसा कि एनटीपीसी के सीबीटी 1 के रिजल्ट में हुआ था। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं यहाँ पे होने वाला है। जैसे जो बंदा लेवल 6 को क्वालिफाई किया है, स्टेशन मास्टर को पोस्ट प्रेफरेंस पहले नंबर पे रखा होगा, अगर वो आपका क्वालिफाई कर जाता है, उसका फाइनल मेरिट बन जाता है साइको स्टेशन मास्टर के अंदर, तो भाई उसको स्टेशन मास्टर का जो है सीट है वो मिल जाएगा और बाकी लेवल के लिए उसको कंसीडर जो है वो नहीं किया जाएगा। ठीक है, अगर पोस्ट प्रेफरेंस पहले नंबर पे वो भरा होगा तो ऑब्वियस सी बात है उसको पहला स्टेशन मास्टर का सीट दे दिया जाएगा और बाकी लेवल के लिए फिर उसको कंसीडर नहीं कर दिया जाएगा। तो ऐसी स्थिति में फ्रेंड्स आप खुद ही सोचो यार कि बाकी लेवल का जो मेरिट है अपने आप डाउन हो जाएगा। आप एक उदाहरण के जरिए समझो, आप एग्जाम दिए हो और आपका पहला पोस्ट प्रेफरेंस जो है वो गुड्स गार्ड का है। ठीक है, आपने सारे लेवल का एग्जाम दिया है, आपने लेवल 6 भी क्वालिफाई किया है, 5 भी क्वालिफाई किया है, 3 भी क्वालिफाई किया है, 2 भी क्वालिफाई किया है। ठीक है, आपका पहला पोस्ट प्रेफरेंस जो है वो आपका गुड्स गार्ड है। आप खुद ही सोचो फ्रेंड्स कि आप गुड्स गार्ड के कटअप को क्लियर करते हो तो ऑब्वियस सी बात है यार कि आप सारे लेवल के कटअप को भी बहुत सारे पोस्ट के अंदर क्लियर किए होंगे और बहुत सारे पोस्ट के अंदर आपका जो मार्क्स है वो काफ़ी ज़्यादा हाई गया होगा। तो आप जब गुड्स गार्ड के लिए सेलेक्ट हो जाते हो तो क्या आपको वहाँ पे दूसरे पोस्ट के लिए कंसीडर किया जाना चाहिए?
नहीं किया जाना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। अगर आप ऐसा किया जाता है तो दूसरे पोस्ट का भी कट ऑफ जो है वो बहुत ज़्यादा हाई चला जाएगा। तो ऐसी स्थिति में आपको तो गुड्स गार्ड का पोस्ट मिल जाएगा, बट दूसरे लेवल के जो पोस्ट हैं उनका कट ऑफ को डाउन किया जाएगा और वैसे बंदे को लिया जाएगा जिनका वहाँ पे स्कोर थोड़ा सा कम हो। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप ये मान रहे हो यार कि लेवल 2 वाले और लेवल 3 वाले जिसमें +2 वाले बंदे एलिजिबल थे उनका कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई चला जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जितने भी ग्रेजुएशन वाले बंदे हैं ऑब्वियस ही बात है वो ग्रेजुएशन वाले पोस्ट को पहला प्रायोरिटी दे करके रखे होंगे। जो भी लेवल 5 की पोस्ट है और लेवल 6 के पोस्ट है, अगर वो उनको क्वालिफाई कर जाते हैं और उनको ये पोस्ट मिल जाता है तो ऑब्वियस सी बात है उनके मार्क्स को लेवल 2 और लेवल 3 के लिए यहाँ पे कंसीडर नहीं किया जाने वाला है। तो लेवल 2 और लेवल 3 वाले जो कैंडिडेट है इंटरमीडिएट वाले, यार बहुत ज़्यादा आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, उनके जो कट ऑफ है वो कम ही जाएंगे लेवल 6 और लेवल 5 के मुकाबले। ठीक है, देखिए एनटीपीसी के CBT 1 के रिजल्ट के अंदर यदि आप देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, वहाँ पे लेवल 2 और लेवल 3 का जो कट ऑफ है यार वो लेवल 5 और लेवल 6 के मुकाबले काफ़ी हाई चला गया था और इसी कारण से जो है उतना सारा विवाद हुआ था, रेलवे का पटरी तक लोगों ने उखाड़ दिया। तो वहाँ पे जब यूनिक रिजल्ट का मांग किया गया, 20 गुना यूनिक रिजल्ट का मांग किया गया, तो वहाँ पे आप देख पा रहे होंगे लेवल 2 और लेवल 3 का जो मेरिट है वो काफ़ी डाउन कर दिया गया। जस्ट सेम प्रोसेस यहाँ भी होने वाला है फ्रेंड्स। जितने भी ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट होंगे वो सेलेक्ट हो जाएंगे यदि ग्रेजुएशन वाले पोस्ट में, तो उनके मार्क्स को जो है ना, उनके मार्क्स को लेवल 2 और लेवल 3 के लिए कंसिडर बिल्कुल भी नहीं किया जाएगा। यहाँ पे आपका लेवल 2 का जो बंदे होंगे उनका फिर उनको वहाँ पे आने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और उनका सिलेक्शन की पॉसिबिलिटी जो है वो बढ़ जाती है। और यहाँ पे देखिए बिल्कुल भी आपका जो कट ऑफ है वो लेवल 6 और 5 के मुकाबले जो है वो इंटरमीडिएट वाला पोस्ट का कम ही जाने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, और किसी प्रकार के एनटीपीसी के रिगार्डिंग क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।